ये शॉर्ट है, इतना आएगा तो मिडरिफ थोड़ा दिखेगा तो वो अच्छा दिखेगा। सर ग्लैमर दिखना चाहिए। मेरा काम अब वेव एंटर करेगा, वेव तुम वेव करके करना तो वो अच्छा दिखेगा। हाँ वो मेरे को ये पता होना चाहिए मुझे कब एंटर करना है। अभी आगे निकल जाओ, अभी आगे निकल जाओ। वेरी नाइस। ओके, तुम आओ, बैठो, बैग गोदी में लो, देन मम्मी को बोलो। ओके, तो मैं बैग गोद में रखी फिर बोली माँ तातड़ी खावा दी ब्रेकफास्ट दे दो আমাকে শুটিং এর জন্য লেট হচ্ছে। হ্যাঁ, তো তুমি কথা তুমি ওইদিকে দেখে বললে টু স্টার্ট উইথ कि माँ जल्दी খাবার দিয়ে দাও। तो बैग এর দিকে তাকিয়ে আমরা শুটিং যেতে হবে, লেট হচ্ছে, শুটিং লেট হচ্ছে। ओके, ओके, एक मिनट देख लेंगे ऐसे तक आ जाओ। हाँ, और शूटिंग यहाँ पे मैं खड़े होके। हाँ, खड़े होके बोलो। ओके सर, ठीक है, देखिए ओके सर। अदरवाइज मूवमेंट बहुत अच्छा हो रहा है, जस्ट फ्रैक्शन ऑफ सेकंड का वो है। फेस का कुछ रिएक्शन चेंज कर रही हूँ, बहुत फ्लैट फेस लग रहा है, ऐसे रखूँ इसमें तो मेमोराइज कर रही हो ना, लाइन से याद कर रही हो। कुछ रिएक्शन जब हम मेमोराइज करते हैं तो हम एक्सप्रेशन नहीं दे पाते। ओके सर, ऐसे भी आप एक्सप्रेशन तभी दे पाते हैं जब आपको वो मेमोराइज हो गया होता है, अदरवाइज नहीं दे सकते आप। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 जैसे एक्शन बोलोगे तो मेंटर करना उसको, ठीक है? 1-2 सेकंड के अंदर तुझे एक तो साइड हो जाता है। तेरा काम चालू रखना, तेरे मेरी प्ले आएगी। ठीक है क्या? देखो तो खड़े होकर तो हाइट देखना कि कितना हाइट लगेगा, इधर आके कितना हाइट, कितना ओके, कितना है। ओके, ठीक है, अब जाओ। यहाँ के थोड़ा सा झुक जाओ। हाँ हाँ हाँ, ठीक है, चल उसको उठाना है। आप क्या रहेगा यही तो हिला सकते हो। कैसे करके जैसे बोलो, नहीं बात करते करते हाथ हिलाते, अच्छा ऐसे करके हाथ नीचे किया ना, फिर नीचे करते बात करते रहते। ठीक है सर। सतीश तुम थोड़ा सा ऐसे करो, 7 में इधर हो, 8 में इधर हो, 9 में यहाँ हो, 10 में इधर हो, राइट? तब 6 7 8 सेकंड्स इधर हो रहे, देन यू आर एंटरिंग ना। तो अपने स्टेप्स के हिसाब से तुम पहले इसको पोजीशन को देखो। कौन सी ये वाला? अच्छा, ठीक है, क्योंकि देर जैसा से पहले के नहीं freeze लगा। ना, हाँ, so that's fine। मैं आपको पहन के दिखा देती हूँ for you know तो आइडिया मिल जाएगा। come close to me। पूजा किस now go out। Yes, perfect, very nice। नीचे बैठना मत, हाथ नीचे करना है ऐसा। वो लड़की कर गई जो उस टाइम देखा वो क्या करना है। और सुनो, सतीश को भी बोल रहा हूँ, फेस ज़्यादा कैमरा से इस तरह मत करना। हाँ अंदर में रखना